ये आज अपने पास टाटा टियागो का ईसम आया हुआ है 2001 पार्ट नंबर। इसमें कस्टमर का कंप्लेंट है गाड़ी सेल्फ नहीं ले रही है, और जब इसको खोल के चेक किया तो इसमें पानी गया हुआ था और प्रोसेसर की 2-3 पिन गल गई है। तो अभी ये मेरे को एमसीयू की प्रॉब्लम लगी है, तो अभी मैं दूसरा एक स्क्रैप बोर्ड जला हुआ बोर्ड का एमसीयू निकाल लिया हूँ, और ये गाड़ी का एमसीयू। तो अभी मैं दूसरा एमसीयू डाल के आपको चेक करवाता हूँ प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। तो ये देख सकते हैं अभी मैं ये दूसरा जले हुए बोर्ड का एमसीयू डाल दिया हूँ सक्सेसफुल, और अब गाड़ी पे लगा के चेक कराएंगे प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। ये देख सकते हैं ये गाड़ी का एमसीयू है, ये बोर्ड से एमसीयू निकाल कर डाला है। ये बोर्ड जला हुआ था, ये देख सकते हैं यहाँ से जला हुआ, तो इसका एमसीयू इसमें निकाल कर डाल दिए। तो ये देख सकते हैं अभी मैं गाड़ी में लगा दिया हूँ 2 पेच लगा के। अभी थोड़ा फाइनल 2 पेच लगा के गाड़ी में लगा के फिर चेक करके प्रॉब्लम सॉल्व होती है नहीं। बैठ तो ये देख सकते हैं इग्निशन स्विच ऑन किए, गाड़ी स्टार्ट किए, कलश तो ले रहा था, गाड़ी स्टार्ट किए, प्रॉपर स्टार्ट भी हो रही है और कोड बोर्ड भी कुछ भी नहीं आ रहा है। तो सक्सेसफुली अपना काम हो गया। तो अगर आप किसी भाई को भी ऐसे ईसम से रिलेटेड प्रॉब्लम हो तो आप मेरे दिए